सभी दोस्तों का स्वागत है मेरे चैनल पे। एंड मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि आप लोगों ने थंबनेल के ऊपर क्लिक किया है कि आप सभी को दोस्तों टॉप गेम्स चाहिए जो है ट्रैक्टर वाली गेम। तो मैं उन सभी गेम्स को आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी गेम है टॉप 5। और उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके और वीडियो को आगे शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए काफ़ी अच्छी अच्छी गेमिंग वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। दोस्तों आपको जो भी गेम का अगर गेमिंग वीडियोस चाहिए या कुछ भी चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट में मुझे बता सकते हो, तो वो वीडियो मेरे चैनल पे आपको देखने के लिए मिल जाएगी। तो आप सभी को बताना चाहेंगे कि मैं दोस्तों देखो, पहली बात तो मैं छोटे छोटे बच्चों के लिए भी जो वीडियोस वगैरह बनाता रहता हूँ, और जो है दोस्तों ट्रैक्टर लवर हैं या ट्रैक्टर की गेम्स वीडियो देखना चाहते हैं, या मान लो कि जो भी उनको अच्छी गेम लगती है तो उन सभी गेम्स के रिव्यू आपको देता रहता हूँ। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। दोस्तों टॉप 5 पे और टॉप 2 पे और टॉप 3 पे जो भी गेम आएंगी वो सभी गेम आपको बताएंगे। तो प्लीज़ अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि टॉप 5 गेम्स की वीडियोस मेरे चैनल पे आपको ज़्यादातर देखने के लिए मिलेंगे। जैसे कि टॉप 5 ट्रैक्टर गेम, टॉप 5 कार गेम, टॉप 5 हैवी ड्राइविंग गेम, जैसे भी दोस्तों जितने जितने टॉप 5 गेम्स होते हैं या जिस गेम के आप कमेंट करोगे उन्हीं गेम्स के आएंगे। तो दोस्तों नंबर 1 पे जो भी गेम आएगा तो काफ़ी शानदार होने वाला है। तो सिंपली नंबर 1 पे आता है इंडियन व्हीकल सिमुलेटर 3D। तो इस गेम को आप लोगों ने काफ़ी बार खेला भी होगा, और जिन बंदों ने नहीं खेला तो प्लीज़ भाई इस गेम को डाउनलोड करो। इस गेम का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों ये गेम नहीं है, ये एक प्रकार की दोस्तों तबाही है। इस गेम ने दोस्तों जब से यह गेम प्ले स्टोर के ऊपर आया है तो इसके डाउनलोड्स तो दिन में ज़्यादा नहीं तो 2 से 3 हज़ार इसके डाउनलोड्स दिन में बढ़ते ही बढ़ते हैं। और ये इंडिया का गेम है दोस्तों, काफ़ी हाई लेवल पे पहुंचने वाला है धीरे धीरे। इसमें आप ट्रैक्टर को कस्टमाइज़ भी कर सकते हो, ऑल व्हीकल्स आपको इसमें मिलते हैं। जितने भी बाइक्स वगैरह हैं सभी इसमें अभी धीरे धीरे ऐड होती जा रही हैं। एंड जितने भी इस गेम के अपडेट्स हैं वो सभी मेरे चैनल पे आप लोगों के लिए देखने के लिए मिलेंगे। एंड नंबर 2 पे दोस्तों जो गेम आता है उसे भी आप लोगों ने खेला होगा, इंडियन ट्रैक्टर प्रो सिमुलेटर। इसमें भी दोस्तों आपको सभी दोस्तों ट्रैक्टर्स मिलते हैं, जितने भी इंडिया में ट्रैक्टर हैं सभी ट्रैक्टर्स मिलते हैं। बस अभी इसमें एक 4x4 ट्रैक्टर्स ऐड होने वाले हैं जो कि काफ़ी जल्द ही ऐड कर दिए जाएंगे। एंड इसमें भी दोस्तों आपको इंडियन व्हीकल सिमुलेटर 3D की तरह ही इसका ग्राफिक्स वगैरह एंड दोस्तों इसमें भी आप कस्टमाइज कर सकते हो। लेकिन दोस्तों उसमें जो है कस्टमाइज आपका फ्री हो जाता है, लेकिन इसमें आपको थोड़े कॉइन लगते हैं जो आपको मिशंस कंप्लीट करने के बाद कॉइन्स मिलते हैं। लेकिन ये गेम मुझे उस गेम से कुछ ज़्यादा बेहतर लगा, क्योंकि इस गेम में दोस्तों आपको कस्टमाइज काफ़ी अच्छे मिलते हैं उसके मुकाबले। क्योंकि उसमें दोस्तों आपको मिशंस वगैरह भी नहीं मिलते हैं, बट इसमें मिशंस मिलते हैं, जो कि दोस्तों मिशंस तो होने ज़रूरी हैं, क्योंकि मिशन नहीं है तो गेम खेलने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है कि उसमें आपको मिशन नहीं मिलते हैं, इसमें मिशन मिलते हैं। लेकिन ये बात है कि दोस्तों उसमें भी आपको मिशन धीरे धीरे देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड नंबर 3 पे दोस्तों यह गेम आता है इंडियन ट्रैक्टर सिमुलेटर। तो इस गेम को भी आपने कभी ना कभी तो ज़रूर ही खेला होगा। तो यह गेम भी काफ़ी अच्छा है दोस्तों। एंड इस गेम के जो भी आपको बताना चाहें तो वही कम है दोस्तों। इस गेम में भी आपको उसी प्रकार से इसमें आपको 18 ट्रैक्टर देखने के लिए मिलते हैं, जो कि सभी इंडियन ट्रैक्टर्स ही हैं। एंड दोस्तों इस गेम को अगर आप खेलना चाहते हो तो प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है कि आप अपना इंटरनेट ऑफ करके ही इन गेम्स को प्ले कीजिए। इंडियन व्हीकल सिमुलेटर 3D में अगर आप टोचन वगैरह लगाना चाहते हो तो आपको अपना जो है वो अपना इंटरनेट ओपन करना होगा, या फार्मिंग मोड के लिए भी इंटरनेट ओपन करना होगा। बिना फार्मिंग इंटरनेट के फार्मिंग मोड या टोचन मोड ऑन नहीं होगा। इसीलिए दोस्तों यह जो गेम है इसमें आपको इंटरनेट की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आप इंटरनेट ऑन कर देते हो तो आपको एड्स की परेशानी आएगी इन गेम्स में, जो कि दोस्तों इंडियन ट्रैक्टर प्रो सिमुलेटर में भी आपको एड्स बहुत देखने के लिए मिलेंगे। एंड इंडियन ट्रैक्टर सिमुलेटर ये है जो इसमें भी आपको बहुत मिलेंगे। तो मिलते हैं किसी ऐसे शानदार वीडियो के साथ, तब तक ले बाय बाय।